एक बार की बात है, एक गरीब लड़का था गोपाल। उसके पास एक ही पुराना जूता था जिसमें छेद हो गया था। एक दिन वह जंगल से लौटते वक्त एक पेड़ के नीचे बैठ गया और बोला, काश मेरे पास नया जूता होता। तभी पेड़ की डाल से एक छोटी सी परियों जैसी आवाज आई, अगर तुम सच्चे दिल से किसी की मदद करोगे तो तुम्हारी इच्छा पूरी होगी। अगले दिन गोपाल ने एक बुजुर्ग को सड़क पार कराई और भूखे कुत्ते को रोटी खिलाई। रात को जब वह सोया तो उसके पुराने जूते की जगह एक चमकता नया जूता रखा था, जादुई और बिल्कुल नया। अब गोपाल हर रोज किसी न किसी की मदद करता है, क्योंकि उसे पता है असली जादू अच्छे कामों में होता है।